पहले से मानो तकरीबन ठीक ही हो गया हूँ। पहले बहुत पेन था। कैसा सेशन लिया आपने? सेकंड लिया अभी तो। 2 सेशन लिए ना। रिलैक्स। दोनों हाथ सर के पीछे रखिएगा। हाँ, गहरी सांस लो, छोड़ो, रिलैक्स। ठीक। ये बता रहे थे, एक बार साइड करवट लो, लूज छोड़ो पैर। ठीक है। ढीला ढीला, बस हो गया। हो गया, हो गया। स्ट्रेट बैठो। ठीक है। ये लूज छोड़ो, यहाँ। ठीक है, सेम। कैसा लग रहा है? नहीं, अच्छा लग रहा है। अच्छा, काफी आराम है, काफी आराम है पहले से। चलो लेटना जरा सीधे। बस ठीक है। उल्टा लेटो। हो गया। बस ओए, हो गया, हो गया, हो गया। देखिए, हाँ हाँ, चलिए। कैसा लग रहा है? ये मानो कि मैं पूरा ठीक ही हो गया हूँ, तकरीबन पूरा ठीक ही हो गया हूँ। बहुत पेन था। कैसा लग रहा है सर आपको बैठ के? बहुत अच्छा लग रहा है अभी तो। अच्छा।